अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फेलोज़। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। मैं आज आपके साथ अपना आउटिंग व्लॉग नंबर 3 शेयर कर रही हूँ। काफ़ी दिन गुजर गए, थोड़ी मसरूफियत थी जिसकी वजह से मैं शेयर नहीं कर पाई। ये मैं आपको गांव की सैर करवा रही हूँ जिसका नाम है समराला। उस आबशार के बाद हमने ये गांव की सैर की। सबसे मेन और बेस्ट जो पार्ट लगा मुझे यही लगा जो मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। बहुत ही खूबसूरत था। दोनों साइड पे झाड़ियाँ थी, दरख्त थे और इसके मिड में सड़क जा रही थी। ऐसे लग रहा था कि पता नहीं मैं अनबिलीवेबल प्लेस पे आ गई हूँ। मुझे यकीन नहीं था कि मैं कभी ऐसी प्लेस पे जाऊँगी। कितना मज़े का। मेरे लिए बहुत ही बेस्ट मोमेंट है। आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे लिए तो बहुत ही बेस्ट और आला प्लेस थी ये। यहाँ पर ट्रैकिंग करना इतना आसान नहीं है। मुझे लगता है वही लोग यहाँ पर जा सकते हैं और ट्रैकिंग कर सकते हैं जो नेचर लवर्स हैं।
अब हम जिस पॉइंट को देखने जा रहे हैं वो वाटरफॉल है। इस वाटरफॉल तक हम जहाँ तक इजीली बस में आ सकते थे वहाँ तक हमने बस में ट्रैवल किया। अब नेक्स्ट जो हमारी जर्नी है वो ट्रैकिंग की होगी। यहाँ के रहने वाले लोग बहुत ज़्यादा मिलनसार हैं, बहुत ही ख्याल रखने वाले हैं और बहुत ही खुश दिली से मिलने वाले हैं। अब देखें किस कदर खूबसूरत है यहाँ के मनाजिर, मुझे तो बहुत ही खूबसूरत लगे। रोड देखें आप, किस तरह रोड नीचे को जा रही है। इजी नहीं था ट्रैवल करना, यहाँ पे बहुत ही मुश्किल है। अब हम जिस पॉइंट की तरफ जा रहे हैं उसका नाम है खुन्ना आबशार, खुन्ना वाटरफॉल। इजी नेम है ये। पहले वाली जो आबशार थी उसका नेम बहुत ही मुश्किल था, याद रखना ही मुश्किल था। मैं भूल चुकी हूँ अब तक उस नेम को। बहुत ही ज़्यादा पुरसुकून और पुरअमन ये जगह है। इंसान बहुत ही सुकून महसूस करता है इस जगह पे। किसी किस्म का शोर नहीं है, ना ट्रैफिक है, ना कोई और डिस्टर्बेंस है। हम इजीली यहाँ पर परिंदों की आवाज़ें सुन सकते हैं, पानी की आवाज़ सुन सकते हैं। तकरीबन 1 घंटे की ट्रैकिंग के बाद हम पहुँचे हैं इस जगह पर। यहाँ आपको पानी नज़र आ रहा है, ये पानी ऊपर से आ रहा है, पता नहीं कितनी दूर से ये पानी इधर को आ रहा है हमारी तरफ। ये आबशार का पानी आ रहा है। इधर बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, लेकिन जैसे जैसे हम आबशार के करीब जा रहे हैं, पानी हमारे करीब आ रहा है, वैसे वैसे यहाँ की हवा ठंडी होती जा रही है। धूप में भी हवा बहुत ज़्यादा ठंडी महसूस हो रही है इधर की। अभी तक आबशार का नामो निशान नहीं है, दूर दूर तक हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा पानी गिरता हुआ। लेकिन फिर भी आप देखें इतना कम पानी इधर आ रहा है और उसकी भी साउंड इतनी क्लियर और इतनी ज़्यादा आ रही है। अब आप देख सकते हैं वीडियो में वो दूर से हमें वाटरफॉल नज़र आ रहा है, लेकिन अभी भी काफ़ी दूर है, छोटा सा नज़र आ रहा है इधर से।
1 मिनट। वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए मैंने कुछ ज़्यादा ही गलत रास्ता चूज़ कर लिया था। जो स्टाफ है वो काफ़ी पीछे था, हमारा ही ग्रुप सबसे आगे है, तो हमें आइडिया नहीं था है कि मेन रास्ता कौन सा है। हम ये पत्थर ही क्रॉस कर कर के आगे हैं। आप देख सकते हैं कि इस कदर बड़े बड़े पत्थर हैं, लेकिन हमें इस वाटरफॉल को देख के इतनी खुशी थी कि बस ये था कि हमने पहुंचना है उधर। ये नहीं देखा रास्ता कैसा है, वेट कर लेते हैं, क्योंकि पीछे से आवाज़ें आ रही थी रास्ता बहुत ख़राब है, वापस आ जाओ। लेकिन हमने कहा आए हैं तो अब पहुंचना ही है। फाइनली हम पहुंच गए हैं। बहुत ही खूबसूरत प्लेस है। उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और एक बात और इम्पोर्टेंट, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलिएगा, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अपने प्यारों का ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।